अगर आपके किसी भी आईफोन की स्क्रीन ब्लैक हो गई है, यहाँ पर आपका कोई भी आईफोन है और उसकी स्क्रीन ब्लैक हो गई है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें आइए जानते हैं। सबसे पहले अगर स्क्रीन ब्लैक हो गई है तो एक बार ये चेक करें, आधे से 1 घंटे के लिए फ़ोन को चार्ज पे लगा के छोड़ दें। ये सबसे पहले ये ज़रूर करें, ये बेसिक स्टेप है। कभी इसकी बैटरी बहुत ज़्यादा डेड तो नहीं हो गई है, ये प्रॉब्लम भी हो सकती है, ठीक है। आधे से 1 घंटे तक चार्ज लगा के छोड़ दें, ये अपने आप ऑन हो जाता है। बट आपने चार्जिंग लगा के रखा है और फिर भी ये प्रॉब्लम आ रही है, तो यहाँ पर स्टेप नंबर 2 आपको क्या करना है, वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन और ये पावर बटन दबाना है, ठीक है। और लॉन्ग प्रेस करें, आपका फ़ोन फोर्स रीसेट हो जाएगा और आपको इस तरीके से एप्पल लोगो देखने को मिल जाएगा, ठीक है। जैसे एप्पल लोगो आए तो आप ये छोड़ दें। ये वॉल्यूम अप एंड वॉल्यूम डाउन और पावर बटन ये आपको दबाना है, ठीक है। एक ही बार दबाना है एंड आपको इस तरीके से एप्पल लोगो देखने को मिल जाएगा। इस तरीके से भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो ये अगला स्टेप देखिए। बहुत बार क्या होता है, आपके जो पार्ट्स होते हैं, डिस्प्ले के वायर के पार्ट्स या कंपोनेंट्स हिल जाते हैं गिरने से, फ़ोन के गिरने से या किसी और वजह से। तो आपको अपने आईफोन को टैप करना है, हर जगह आप टैप करें, कैमरे के पास, यहाँ पर हर जगह जोर जोर से टैप करें, ठीक है। इस तरीके से ऐसा प्रेस करें, कपड़ा ले लें, कुछ स्क्रैचेस ना आए, ठीक है। हर जगह टैप करें ऐसा ऐसा, एंड ये सब आप कर लेंगे तो आपका आईफोन ऑन हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।